ये है भाई लोगों रेड टैप। ये है एकदम औसम चीज़। प्राइस तो इसका पूछो मत। प्राइस अगर मैं आपको इसका दिखाता हूँ 7,000। ये देखिए MRP है 7,699, लेकिन ये मेरे को पड़े हैं 1,549 रुपये की। लुक देखो इसकी, ये तो ब्रांडिंग है ना रेड टैप, एकदम सॉलिड वाली लुक है इसकी। और मैंने पैर में डाल के दिखे थे, इतना आराम था इनमें क्या बताएं। एक नंबर शूज़, कंफर्ट एकदम। और एक काम की बात बताऊँ, मेरी हाइट थोड़ी कम है, इसलिए मेरी हाइट भी बढ़ा दी है 1 इंच। थैंक यू दोस्तों।